हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल दी अलीगढ़ किचन। आज हम आपको इस मौसम में एक बहुत ही स्पेशल ड्रिंक बनाना सिखा रहे हैं, क्योंकि इस मौसम में अक्सर जो है वायरल होता रहता है, जिसके लिए ये ड्रिंक बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो आइए देखते हैं इस ड्रिंक को बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। इसके लिए हमने 4 से 5 काली मिर्च लेनी है। 1 पिंच हमने हल्दी ली हुई है, क्योंकि हल्दी जो है बहुत ही फ़ायदेमंद हो रहती है और ये जो है एंटीसेप्टिक भी होती है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हल्दी जो है वायरल में बहुत ही फ़ायदेमंद रहती है, क्योंकि इसमें बहुत सारी एंटीवायरल कैपेसिटीज़ होती हैं। 1 चम्मच हमने शहद लिया है और ये 1 पिंच अदरक का टुकड़ा लिया है। और इसके लिए हमने लिया है ये 1.5 कप पानी। अब हमने इसमें करना ये है कि जो हमने अदरक का टुकड़ा लिया है इसको हम इसमें डालेंगे, और साथ में जो हमने काली मिर्च ली थी वो भी इसको ऐड करके इसको क्रश कर लेंगे। ये देखिए, हमने इसको इस तरह से क्रश कर लिया है। अब इसको हम इस पानी में ऐड कर देंगे। इसको ऐड करने के बाद साथ ही हम इसमें हल्दी भी ऐड कर देंगे। ये सारे इंग्रेडिएंट्स इसमें ऐड करने के बाद इसको हमने गैस पर रख दिया है और इसको करीब 3 से 4 मिनट तक गैस पे बॉईल होने देंगे। हमने इसमें 1 कप ड्रिंक तैयार करने के लिए 1.5 कप पानी लिया है, क्योंकि जो आधा कप हमने एक्स्ट्रा लिया है वो इसमें खुश्क हो जाएगा। दोस्तों, ये ड्रिंक जितना आसान है बनाना उतना ही फायदेमंद भी है। आप एक बार ट्राई करके देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि इसके कितने ज़्यादा फायदे हैं। अगर आपको थोड़ा भी फील हो कि आपको कोल्ड हो रहा है, आपको छींकें आनी स्टार्ट हो या आपके गले में खराश हो, तो आप इस ड्रिंक को दिन में 2 से 3 बार पी सकते हैं और इससे आपका नज़ला या सर्दी जो भी है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि हमारे ड्रिंक जो है हमने रखी थी गैस पर, उसमें बॉईल आ चुका है। इसको एक हाई फ्लेम पर ही हम 2 मिनट तक और पकने देंगे, ताकि जो एक्स्ट्रा पानी हमने लिया था वो इसमें खुश्क हो जाए। ये देखिए, इसका एक्स्ट्रा पानी भी खुश्क हो चुका है और हमारी ड्रिंक तैयार है। हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के बाद, बहुत ज़्यादा हमें ठंडा नहीं करना है, थोड़ा सा ठंडा कि आप इतना कि जिसको आप आसानी से पी सकें। ठंडा करने के बाद इसको हम एक कप में पोर कर लेंगे। ये देखिए, ड्रिंक को हमने थोड़ा ठंडा कर लिया है और इसको हम कप में निकाल लेंगे। जो इसका एक्स्ट्रा चीज़ें हैं वो इसमें रह जाएंगी। ये देखिए, हमारी ड्रिंक तैयार है। अब हमने जो 1 चम्मच शहद लिया था उसको इसमें ऐड कर देंगे। शहद डाल करके इसको हमने इसमें अच्छे से मिक्स कर देना है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ड्रिंक बन करके बिल्कुल तैयार है। और ध्यान रहे, आपको ये बिल्कुल ठंडा करके नहीं पीना है, इसे थोड़ा आपको गुनगुना ही पीना है, ताकि आप इसका पूरी तरह फ़ायदा उठा सकें। और इस ड्रिंक को बनाना बहुत आसान है, क्योंकि इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स जो हैं आपके घर पे बहुत ही आसानी से अवेलेबल होते हैं। इसमें कुछ नहीं करना है, आपको बस सामान डाल करके पानी में बॉईल करना है। तो आप इसे बना के ज़रूर ट्राई करें, आपको इससे ज़रूर फ़ायदा होगा। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए, आपको इससे थोड़ा भी फ़ायदा हो, तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल दी अलीगढ़ किचन को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। थैंक यू।